सो हेलो गाइस, आज हम बात कर लेते हैं खराटों पर। खराटे किस तरह से आते हैं। खराटे में क्या होता है कि जब हम सांस लेते हैं और हम आराम की अवस्था में होते हैं, हमेशा लेटते टाइम खराटे आते हैं। जब हम लेट रहे होते हैं तो उस टाइम पे खराटे आते हैं। तो खराटे में हमारा एयर पैसेज जो है वो रिलैक्स पोजीशन पे होता है, तो हमारे मसल्स जो हैं वो एक वाइब्रेशन क्रिएट करते हैं, क्योंकि जब हम सांस लेते हैं तो वो खींच के लेना पड़ता है हमको। तो इस वजह से हमें खराटे आते हैं। ठीक है। और कुछ लोगों को लाइफस्टाइल चेंज करना होता है, जो मोटापे की वजह से खराटे आते हैं। ठीक है। तो समय पे ना सोना, सिगरेट पीना, इन सभी कारणों के आदि और भी बहुत कारण होते हैं जिनकी वजह से खराटे आते हैं। ठीक है। इसी इसी तरीके से कुछ एक्सरसाइजेस हैं, हम अब कुछ एक्सरसाइजेस बताएंगे जिनकी वजह से आपको खराटे नहीं आएंगे। ठीक है। सबसे पहले क्या करना है आपको, जीभ इस तरीके से बाहर निकालनी है, खींचना है, पूरा गला खींचे आपका। इस तरीके से 10 to 20 टाइम्स एक बार करेंगे। इस तरीके से आप कुछ सेट्स एक ही बार में कर सकते हैं। नाउ नेक्स्ट नेक्स्ट क्या करना है आपको, इस तरीके से अपने मुंह को फुलाना है। ठीक है। गले पे प्रेशर बने, साइड से नर्व्स पे प्रेशर बनना चाहिए। इस तरीके से आप अपने मुंह को फुलाएंगे और नाक को बंद करके रखेंगे। ठीक है। नेक्स्ट सिंहासन करेंगे आप। ठीक है। वज्रासन में बैठकर नीज खोलेंगे, पीछे पैर कर लेंगे और एडी, ठीक है, अपनी हील बाहर निकालेंगे, हिप्स नीचे रहेगा, दोनों हाथ इस तरीके से सेट करेंगे। ठीक है। और इसके बाद जीभ निकाल के इस तरीके से गले से आवाज निकालनी है। हमने क्या करना है, सबसे पहले हम उज्जाई करेंगे। ठीक है। मुद्रा लेंगे, मुद्रा लेने के बाद लंबा गहरा सांस, एक्सेल आउट, रिलैक्स योरसेल्फ। इसके बाद हमें क्या करना है, सांस लेते हुए अपनी नर्व्स को चोक करना है, मतलब अंदर की तरफ खींचना है और एक खिंचाव के साथ हमें आवाज निकालनी है इस तरीके से। अगेन। हमको अब सही तरीके से सोना है, हमेशा साइड से सोए। ठीक है। गर्दन और चेस्ट के बीच में जगह बनी रहे, इस तरीके से चेस्ट और चिन के बीच में एक जगह रहे, और इस तरीके से ना बने तो एक हल्का सा गर्दन को उठा के रखे अपने। एंड नेक्स्ट अपना वजन एक नॉर्मल लेवल पे रखें, जिसकी वजह से मोटापे की वजह से भी हमें खराटे आते हैं कई बार। तो अपने अपने एक बार अगर हम लाइफस्टाइल अपने नॉर्मल कर लेंगे तो हमें हमारी काफी हद तक समस्या खर्राटों की ठीक हो जाएगी। हम डेली बेसिस और लाइफस्टाइल को चेंज करते हुए हम अपने खर्राटों को ठीक कर सकते हैं, और ये बेसिक एक्सरसाइजेस को फॉलो करते हुए हम अपने खर्राटों को ठीक कर सकते हैं। थैंक यू।